बच्चों आज हम क्या पढ़ेंगे आज हम गुद मैनर्स पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे गुद मैनर्स तो चलिए शुरू करते हैं हम गुद मैनर्स पढ़ना ओके लिएशन नाइन गुद मैनर्स पेज नमबर फिप्टीन गुद मैनर्स में होता क्या है अच्छी आदते आज हम अच्छी आदतों के बारे में पढ़ेंगे ओके चलिए शुरू करते हैं लुक एट दिस फॉस्ट पिक्चर गुद मार्निंग दिख रहा है सबको गुद मार्निंग यहाँ पे क्या है एक गर्ल है जो स्टुडेंट है और यहाँ पे क्या है टीचर है सबको दिख रहा है पिक्चर में स्टुडेंट अपनी टीचर से क्या बोरी है गुद यानि की शुप प्रत्रभाद बच्चो आप सबको पता है ना हम जब morning time उठते हैं तो किसी भी परशन से मिलते हैं तो हमें क्या बोलना चाहिए? Good morning तो आप भी क्या बोलोगे? जब morning time फर्स्ट में किसी से मिलोगे तो क्या बोलोगे? Good morning It's a good manner Look at this second picture Good night आप सबको पता है जब हम sleeping करने जाते हैं night time सोने जाते हैं तो हमें अपनी family members को क्या बोल कर सोना चाहिए? Good night ओके? बहुत बच्चे अपनी family members से night में sleeping time क्या बोल कर सोते हैं? Good night It's a good manner जो बच्चे एशा बोल कर सोते हैं वो good boy या good girl कहलाते हैं ओके? next क्या है? thank you जब कोई हमें gift देता है या फिर वो चीजे देती है जो हमें चाहिए होता है जो हमें पसंद होता है तो हमें उनको क्या कहना चाहिए? धन्यवाद thank you कहना चाहिए? बच्चों आप सबको पता है ना जब हमसे mistake हो जाए कोई गलती हो जाए तो हमें फटा फट क्या कह देना चाहिए? शौरी अपने गलती को फटा फट एक्सेप्ट करना चाहिए और क्या बोलना चाहिए? शौरी तो हमने for good manners पढ़ा है फर्स्ट good morning जब हम morning time किसी से मिलते हैं तो हमें क्या कहना चाहिए? गुड मॉर्नी नाइट में जब हम sleeping करने जाते हैं तो हमें sleeping करने शेपहले क्या कहना चाहिए? गुड नाइट जब हमें कोई gift दे या हमारी पसंद की चीजें हमें दे तो हमें क्या कहना चाहिए Thank you जब हमसे कोई mistake हो जाए कोई गलती हो जाए तो हमें अपनी गलती को accept करके फटा-फट क्या कह देना चाहिए Sorry तो बच्चों हमने यहां Total Food For Good Manners पढ़ा तो आपको यह For Good Manners अच्छे से learn करना है और मुझे अपनी voice recording WhatsApp पर send करनी है आज का आपका My Picture Book का ओमर यही है ओके बाए बच्चों